Hello everyone, welcome to my channel Kritika Janvi and I wish you all are fine. So आज हम बचे हुए टॉपिक्स को पढ़ेंगे. Before starting the topic, I have a little request from all of you that must click on the subscribe button and subscribe my channel Kritika Janvi. Okay, and press the bell icon so that you will get the notifications of all incoming videos. Now let us start. Musical sounds and noise. सो बेसिकली क्या डिफरेंस होता है म्यूज़िकल साउंड्स में और नॉइज़ में. तो ऐसे तो आप सभी जानते होंगे कि म्यूज़िकल साउंड होता है जो कि हमारे लिए प्लेज़र हो, हमें खुशी देता हो सुनने में. और नॉइज़ क्या होता है, वो इरिटेशन पैदा करता है, वो बहुत ही हेडेक की तरह लगता है, बिल्कुल भी सुनने में अच्छा नहीं होता है, अनप्लीजेंट होता है. ठीक है, सो डेफिनेशन की तरफ चलते हैं. म्यूज़िकल साउंड्स, the sounds produced by a turning fork, violin, veena, flute, piano and with a lot of musical instrument give us pleasing to the ear. They are musical sounds. They are produced by regular periodic vibrations. Whether the noise is a certain sound such as thunder, rattling of wheels on a rough road, or a large number of people talking at the same time inside a room are unpleasant to hear. These sounds are called noise and produced by irregular and non-periodic vibrations. So म्यूज़िकल साउंड जो होते हैं वो वीणा हो गए, गिटार हो गए, ऐसे तरह की म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट से हमें सुनाई देते जो प्रोड्यूस होते हैं. और वो इसीलिए अच्छे लगते हैं क्योंकि उनके जो सुर होते हैं वो एक क्रम में होते हैं, एक पैटर्न में होते हैं. ठीक है, उनका जो बीट होता है वो एक सीरीज़ में होता है और इसीलिए वो हमें सुनने में अच्छा लगता है. लेकिन जो नॉइज़ होता है उसमें जो बीट्स होते हैं वो क्या होते हैं, नॉन पीरियोडिक होते हैं, मतलब जैसे तैसे होते, एक बीट इधर एक बीट उधर. और इस कारण जब सीरीज़ या पैटर्न अच्छे से नहीं रहता है तो वो हमें नहीं अच्छे लगते हैं. जैसे अगर मैं अभी आप लोग को एक ड्रम का आवाज़ सुनाती हूँ, एक सीरीज़ में रहेगा, तो वो आप लोग को सुनने में अच्छा लगा. या अगर मैं अभी सितार प्ले करूँ तो आप लोग को कैसा लगेगा सुनने में, देखिए, तो आप लोगों को अच्छा लगा सुनने में. सो दिस इज़ द म्यूज़िकल साउंड विच गिव अस प्लेजर एंड वेदर द नॉइज़ गिव यू इरिटेशन. फॉर एग्ज़ाम्पल आप लोग इसे सुनिएगा तो कैसा फील हुआ, आपको बहुत ही इरिटेशन फील हो रहा था. सो दिस इज़ द नॉइज़. आई होप यू हैव अंडरस्टैंड द डिफरेंस. है हमारा म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स. सो म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स आर कैटेगराइज्ड इनटू 3 टाइप्स: स्ट्रिंग्ड इंस्ट्रूमेंट्स, विंड इंस्ट्रूमेंट्स एंड परकॉशंस इंस्ट्रूमेंट्स. सो स्ट्रिंग आप लोग को नाम से ही पता चल रहा होगा, जिसे हम धागे के थ्रू बजा सकते हैं, जैसे कि वीणा हो गया या फिर गिटार. ठीक है, और विंड इंस्ट्रूमेंट्स जिसमें हम विंड का यूज़ करते हैं बजाने के लिए. और परकॉशन इंस्ट्रूमेंट में हम वाइब्रेट के पैटर्न का यूज़ करते हैं कि कैसे वो बज रहा है, उसका बीट, जैसे कि ड्रम वगैरह हो गया. ठीक है, सो चलिए अब डेफिनेशन की तरफ देखते हैं. स्ट्रिंग्ड इंस्ट्रूमेंट्स make use of a string or wire to produce vibration and sound. The frequency of sound is varied by varying the length of the vibrating wire. In a sitar, the shorter length of wire and the higher pitch it produce. So सितार में क्या होता है, जो लंबाई होती है वो छोटी होती है वायर की, और लेकिन जो पिच प्रोड्यूस होता है उससे वो बहुत ही हाई लेवल का होता है. उसी तरह विंड इंस्ट्रूमेंट्स में देखेंगे, विंड इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ द प्रिंसिपल ऑफ अ वाइब्रेटिंग एयर कॉलम टू प्रोड्यूस साउंड. जो एयर कॉलम का प्रिंसिपल था वो फिनोमेना ही यहाँ यूज़ किया जाता है. ठीक है, सो द फ्रीक्वेंसी इज़ वेरिड बाय चेंजिंग द लेंथ ऑफ द वाइब्रेटिंग एयर कॉलम. जो एयर कॉलम छोटा छोटा होल बना रहता है उसके लेंथ में जितना भी चेंजेस आता है वही चेंज आता है जो भी साउंड प्रोड्यूस होता है उसकी फ्रीक्वेंसी में भी. जैसे कि फ्लूट हो गया, शहनाई हो गया, क्लैरिनेट हो गया. सो ये सब कुछ फेमस म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट है जो कि विंड इंस्ट्रूमेंट्स हैं. Now percussion instruments, they are instruments in which vibrations of a stretched animal hide produce sound. Frequency of vibrations can be increased by stretching the
हाइड मोर। जो ये परकॉशन इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं ये सब क्या एनिमल की स्किन से इनका स्ट्रक्चर बना होता है, जैसे कि ड्रम्स वगैरह हो गए। और उस हाइड को जितना हम स्ट्रेच करते हैं उतना ही साउंड की फ्रीक्वेंसी बढ़ती है, जैसे कि ड्रम। नाउ लुक एट द टॉपिक नॉइज़ पोल्यूशन। सो नॉइज़ पोल्यूशन से आप लोग सभी इंट्रोड्यूस्ड होंगे, बट डीपली हम यहाँ पे देखेंगे। टू मच नॉइज़ इन आवर सराउंडिंग्स इज़ नोन एज नॉइज़ पोल्यूशन। जब बहुत ज़्यादा अनप्लीजेंट साउंड हमारी सराउंडिंग में होती है तो उसे हम नॉइज़ पोल्यूशन कहते हैं। द लाउडनेस ऑफ साउंड इज़ मेजर्ड इन डेसिबल। हम लोग साउंड को डेसिबल में मेजर्ड करते हैं, ठीक है। सोर्स ऑफ नॉइज़ पोल्यूशन। अब सवाल है कि नॉइज़ पोल्यूशन होता कैसे है, उनके सोर्स क्या है। सो द सोर्स ऑफ नॉइज़ पोल्यूशन इंक्लूड रोड ट्रैफिक्स, जेट प्लेन्स, ट्रेन्स, कंस्ट्रक्शन साइट्स, फैक्ट्रीज हो गया, यूजेस ऑफ लाउड स्पीकर, ऑफ क्रैकर्स ड्यूरिंग फेस्टिवल्स एंड नॉइज़ फ्रॉम रेडियो एंड टेलीविज़न। सो जो रेडियो और टेलीविज़न का नॉइज़ होता है, या फिर जो पटाखे हम दिवाली में फोड़ते हैं, या फिर जो लाउड स्पीकर हो गया, फैक्ट्रीज़ हो गई, या फिर जो हमारा ट्रेन्स वगैरह का कंस्ट्रक्शंस और फैक्ट्रीज से जो नॉइज़ प्रोड्यूस्ड होता है, तो ये सारे सोर्स है नॉइज़ पोल्यूशन के। अब इफ़ेक्ट्स क्या होते हैं, हार्मफुल इफ़ेक्ट्स ऑफ पोल्यूशन। फर्स्ट पॉइंट, सडन एक्सपोजर टू हाई नॉइज़ लेवल कैन काउज परमानेंट डेफनेस बाय रप्चरिंग द ईयर ड्रम। सेकेंड पॉइंट में है नॉइज़ इन्वायरमेंट काउजेज हेडेक एंड इनएबिलिटी टू कंसंट्रेट ऑन वर्क। थर्ड पॉइंट में है हमारा कि हाई नॉइज़ लेवल कैन ऑल्सो लीड्स टू नर्वस टेंशन एंड इंक्रीज ऑफ ब्लड प्रेशर। सो नॉइज़ पोल्यूशन के हार्मफुल इफ़ेक्ट्स बहुत सारे होते हैं। जिस एरिया में बहुत ज़्यादा नॉइज़ पोल्यूशन होता है वहाँ पर लोगों को क्या होती है, थोड़े से कम सुनने की या फिर डेफ की प्रॉब्लम भी हो सकती है। और नॉइज़ पोल्यूशन से हमें बहुत हेडेक भी होता है और हम अपने काम पे फोकस भी नहीं कर पाते। और तो और नॉइज़ पोल्यूशन हमारा ब्लड प्रेशर भी इंक्रीज़ कर सकता है और साथ ही जो हमारा टेंशन होता है उस लेवल को भी बढ़ा सकता है। सो नॉइज़ पोल्यूशन जो है किसी भी तरीके से कोई फ़ायदा नहीं देता हमें और बहुत सारा टेंशन और हेडेक देता है। सो दीज आर द हार्मफुल इफ़ेक्ट्स। मूव ऑन द नेक्स्ट टॉपिक। हम लोग जानेंगे कि अब नॉइज़ पोल्यूशन को कंट्रोल कैसे करें, हाउ टू कंट्रोल नॉइज़ पोल्यूशन। सो बाय फॉलोइंग द 3 पॉइंट्स गिवन बिलो वी कैन कंट्रोल द नॉइज़ पोल्यूशन। फर्स्ट पॉइंट है व्हीकल्स शुड फिटेड विथ मोर इफेक्टिव साइलेंसर्स। सेकेंड पॉइंट है रिस्ट्रिक्टिंग द यूज़ ऑफ लाउड स्पीकर्स और एम्पलीफायर्स इन पब्लिक प्लेसेस। थर्ड पॉइंट है यूजिंग साउंड एब्जॉर्बर्स मटेरियल लाइक curtains and rugs inside the home and planting trees along the roadside helps to reduce noise। जो प्लांटेशन करते हैं तो क्या प्लांट नॉइज़ को एब्जॉर्ब करता है, सो वी मस्ट हैव टू प्लांट्स द ट्री अलॉन्ग साइड द रोड। और जो कर्टेंस वगैरह हम घर में लगाते हैं वो भी साउंड का एब्जॉर्बर होता है। और सेकंड पॉइंट में हमारा था कि हमें जो है लाउड स्पीकर का या फिर एम्पलीफायर, बड़े बड़े जो डीजे वगैरह होता है उनका यूज़ नहीं करना चाहिए, पब्लिक प्लेसेस में तो ख़ास करके नहीं यूज़ करना चाहिए। और फर्स्ट पॉइंट में था कि जो हम गाड़ी में व्हीकल्स होते हैं, हमारे जो व्हील्स होते हैं उसमें हम लोग को इफ़ेक्टिव साइलेंसर का यूज़ करना चाहिए जिससे कि ज़्यादा नॉइज़ प्रोड्यूस नहीं हो। सो दीज आर द वे बाय विच वी कैन कंट्रोल और रिड्यूस द नॉइज़ पोल्यूशंस। सो यहाँ पे हमारा वीडियो कंप्लीट होता है और साउंड चैप्टर भी। सो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो एंड कीप वॉचिंग आवर चैनल।